फतेहगढ़ नया रासला में हुई बरसात से 23 घरेलू गौरैया चिड़िया की हुई मौत। उपखंड क्षेत्र के ग्राम पंचायत रासला के राजसव गांव नया रासला में गांव में तेज हवा के साथ हुई बरसात से पेड़ों पर बैठी कुल 23 घरेलू गौरैया की आकस्मिक मृत्यु हो गई। गांव के पर्यावरण प्रेमी युवा खेतेश चौहान द्वारा उन्हें देखा गया और पर्यावरण प्रेमी वन्य जीव संरक्षक सुमेर सिंह भाटी सावता को सूचना देगी। पर्यावरण वन्य जीव संरक्षण सुमेर सिंह भाटी और स्वरूप सिंह बुड़किया मौके पर पहुंचे और पेड़ों के नीचे सामयिक मृत्यु से काल की ग्रास हुई 23 घरेलू गौरैया चिड़िया को देखा और उसके बाद उसको दफनाया।